बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, ये बछड़े अज़ीज़ कैटल फार्म के अपने हैं फार सेल के लिए। बहुत ही प्यारी कलेक्शन है माशाल्लाह, नस्ल में लेके आए हैं। ये चेक करें चोलस्तानी, और ये चेक करें जी। किसी भी दोस्त को बछड़ा चाहिए हो, उसकी कोई डिटेल चाहिए हो, तो वो आप रब्ता कर सकते हैं हमारे साथ। आपको अलग वीडियो भी मिल जाएगी और बाकी सारी डिटेल जो है वो भी हम आपको दे देंगे। ये चेक करें माशाल्लाह, बड़े कलरफुल चोलस्तानी बछड़े हैं। ये चेक करें जी माशाल्लाह। क्यों इदा कर रहा रस्सी अड़ी। ये देखें जी। मज़ीद किसी भी किस्म की डिटेल के लिए आपकी स्क्रीन के ऊपर हमारा नंबर है। इसी नंबर के ऊपर आप हमें व्हाट्सएप की कॉल, मोबाइल कॉल कर सकते हैं। ये चेक करें जी माशाल्लाह। ये देखें जी, पटेला कलर माशाल्लाह, बहुत ही आउट क्लास कलर है। और उसके बाद आ जाता है जी ब्लैक एंड वाइट, बहुत ही नायाब चीज़ है जी। ये चेक करें माशाल्लाह। बस जी, बस बस बस। ये देखें। तो अज़ीज़ कैटल फार्म के ऊपर इंशाल्लाह आपको बछड़े मिलेंगे हर तरह के। ये फ़िलहाल सारे 2023 की कुर्बानी वाले हैं बछड़े। ये चेक करें जी माशाल्लाह, बड़ा ही प्यारा कलर है। इनू एन करियो अच्छा बड़ा एड़ा और ला चल। और परला बच्चा ना बाद परे बनना, ये ना तंग करदा उन्होंने। और ये कलर चेक करें जी माशाल्लाह। ये जितने भी मैं आपको चेक करवा रहा हूँ ये सारे फार सेल हैं। और देखना उन्होंने ज़रा सेट कर, ओ मार रहा। ये देखें ये कलर में माशाल्लाह माशाल्लाह। और एक है जी ये वाला, बहुत ही प्यारा बछड़ा है। बहुत ही मुनासिब कीमत है सारे जानवरों की। तो जो भी दोस्त इंटरेस्टेड हैं, मुख्तलिफ रेंज है, आप अपनी रेंज बताएं, इंशाल्लाह आपको रेट हम देंगे, सारी डिटेल दे देंगे। थके हुए हैं, अभी कल ही आए हैं हमारे पास। ये चेक करें जी माशाल्लाह माशाल्लाह। ये चेक करें जी, ये सारे फॉर सेल हैं। जो भी दोस्त इंटरेस्टेड हैं वो रब्ता करें, इंशाल्लाह आपको जानवर मिलेंगे।